दादी, इस सर्दी जुकाम से तो मैं परेशान हो गई हूँ। अरे इतनी सी बात, मैं तो अभी ठीक कर दूंगी। हाँ, वो कैसे? बस आधे चम्मच शहद में 1 चुटकी इलायची पाउडर और आधा नींबू निचोड़ के दिन में 2 बार पीने से सर्दी जुकाम सब भाग जाएगा। वाह दादी, आप तो ना इस घर की जादू करो। एक चुटकी में सारी प्रॉब्लम्स सॉल्व कर देते हो। पगली। दादी माँ के नुस्खे बाय फिट तक।